पिताजी को कहा जाता था। एक वक्त था राजेश सिंह ठाकुर जब बाबूजी या बाबू जी पिता को कहा जाता था या बहुत बुजुर्ग को कहा जाता था। अब वो बाबू तुम्हारा वाला बाबू हो गया है। अब वो तुम्हारी व्यक्तिगत निर्णय है। तुम उसको बाबू कहो या बबुआइन कहो, तो ये तुम्हारा व्यक्तिगत निर्णय है। ठीक है, मैं बहुत मेहनत से तुम्हें पढ़ा रही हूं तो पढ़ लो, वरना ये जो बाबू जिसके बारे में तुम पूछ रहे हो ये तुमको ऐसा बबुआ बना के घुमाएगी कि बस पता चल जाएगा कि नौकरी ना होने पे